रही हो तो रिकॉर्डिंग मत कीजिएगा। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين كلا إن كتاب الفجار لفي سجين وما أدراك ما سجين كتاب مرقوم ويل يومئذ للمكذبين صدق الله العظيم. آیت نمبر 10 تک ہی رہنے دیتے ہیں. لاسٹ ٹائم ہم نے سیکھا تھا آیت نمبر 5 تک, لیوم عظیم یہاں تک. آج ہم اس کے آگے سے سیکھیں گے. آیت نمبر 6 ہے ہماری, آیت نمبر 6, یوم یقوم الناس لرب العالمین. سب سے پہلے ہے لفظ یوم, یا واو زبر یوم, میم زبر ما یوم. واو یہاں پر ساکن ہے اس لیے, اور اس سے پہلے کیا ہے زبر, تو یہ کیا ہو گیا واؤلین. اس کو ہم کھینچیں گے نہیں, جلدی پڑھیں گے. اور اس کو پڑھتے وقت خیال رکھیے گا کہ ہونٹ آپ کے گول ہونے چاہیے. یوما نہیں پڑھنا ہے بلکہ یوما, یوما. اگر آپ لوگ میرے ساتھ ساتھ پریکٹس کرتی رہیں گی تو اس سے آپ لوگوں کی اصلاح جلدی ہوگی. یوما, یوما. آگے ہے یقوم الناس, یا زبریا قاف و پیش قو یقو. یہاں پر دیکھیے واو ساکن ہے, واو ساکن سے پہلے پیش ہے, تو یہ ہو گیا واو مدہ. اس کو ہم دو حرکات کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. یقو, یقو. قاف کا مخرج خیال رکھیے گا اس بات کا. یقو. نیم کو آگے ہم نون کے ساتھ ملائیں گے, اور نون پر آپ دیکھ رہی ہیں کہ تشدید لگی ہوئی ہے, تو یہاں پر کیا ہوگا غنہ. غنہ کسے کہتے ہیں؟ ناک میں آواز لے کر جانا اور ایک الف کی برابر ٹھہرنا. یقومن, یقومن. نون الف زبر نا, نون کے بعد کیا ہے الف, اور الف سے پہلے نون پر کیا ہے زبر کی حرکت, تو یہ کیا ہو گیا الف مدہ. اس کو بھی ہم کھینچتے ہیں دو حرکات کے برابر, کہہ لیجئے, یا ایک الف کے برابر. یقوم الناس, نسو نہیں بلکہ ناسو, ٹھیک ہے, اتنا ناسو. سین پیش سو, ناسو. یوم یقوم الناس. آگے ہے لرب, لام زیر لی, را کو ہم با سے ملائیں گے. را پر آپ دیکھ رہی ہیں زبر کی حرکت ہے, اس وجہ سے را جو ہے وہ پر پڑھی جائے گی. را کو ہم با کے ساتھ ملائیں گے کیونکہ با پر کیا ہے شد, شد والا جو حرف ہوتا ہے, یعنی جس حرف پر تشدید آ جائے اس کو ہم دو مرتبہ پڑھتے ہیں. را با زبر رب, با کو آگے ہم لام کے ساتھ ملائیں گے, با لام زیر بل. لرب, لرب العالمین. عین کھڑا زبر آ, لام زبر لا, لا. میم یا زیر می, یا ساکن ہے اور یا ساکن سے پہلے زیر ہے, اس لیے یہ کیا ہو جائے گا یا مدہ. اس کو ہم تھوڑا سا کھینچ کر پڑھیں گے. عالمی, نون زبر نا, عالمینا. آگے آیت آ گئی تو ہم کیا کریں گے, جس طرح سے یا ساکن ہمیں نظر آ رہی اس طریقے سے ہم نون کو کیا کر دیں گے ساکن کر دیں گے.
किस तरह से पढ़ेंगे? يوم يقوم الناس لرب العالمين. आगे है आयत नंबर 7. كلا إن كتاب الفجار لفي سجين. كلا, काफ को हम लाम के साथ मिलाएंगे और लाम ने क्या है, अलिफ मद्दा जुड़ा हुआ है, यानी अलिफ है और उससे पहले क्या है, जबर की हरकत. फिर आप देख रही हैं कि लाम पर क्या है, मद भी लगा हुआ है और मद के बाद हमजा, हमजा जो है वो क्या है, दूसरे कलमे में है. तो ये क्या हो जाएगा, मद्दे मुनफसिल. इसको हम चार अलिफ के बराबर खींचेंगे, चार अलिफ की मदार के बराबर. कितना, यानी आप जितनी देर में, फॉर एग्जाम्पल आप अपनी मुट्ठी बंद करिए और जितनी देर में आप अपनी चार फिंगर्स, फोर फिंगर्स ओपन कर लेती हैं, इतना हम इसको खींचते हैं. जैसे कल्ला, इन्ना, यहाँ पर क्या होगा, गुन्ना. हमजा को हम नून के साथ मिलाएंगे और नून पर क्या है, शद, तो इस वजह से यहाँ पर क्या होगा, गुन्ना. अच्छा, ऊपर देखिए, यकूमुन नासु, वहां पर भी गुन्ना हो रहा था और हम क्या कर रहे थे, नून को खींच रहे थे, नून अलिफ जबर ना, क्योंकि वहां पर क्या था, अलिफ मद्दा जुड़ा हुआ था, नून में अलिफ जुड़ा हुआ था. यहाँ पर हम इन्ना इसको खींचेंगे नहीं, जैसे इन्ना ऐसे खींचेंगे नहीं, बल्कि जल्दी पढ़ेंगे इन्ना. फर्क समझ आ गया होगा आप लोगों को. अगर अलिफ लगा होगा तो थोड़ा सा खींचेंगे और अलिफ नहीं होगा तो बिल्कुल नहीं खींचेंगे. इन, यहाँ पर देर लगाएंगे ना, यहाँ पर देर नहीं लगाएंगे. इन्ना इन्ना कल्ला इन्ना. आगे है किताबल, काफ़ज़र की ताखड़ा जबरता, किता बा को हम लाम के साथ मिलाएंगे, बा लाम जबर बल, किताबल किताबल. देखिए लाम को यहाँ बारीक पढ़ना है, किताबल. अक्सर लोग इसमें भी गलती कर देते हैं कि अल्लाह के लाम के अलावा जो लाम होता है उसको भी कहीं कहीं मोटा पढ़ देते हैं. तो इस बात का ख्याल रखिएगा कि सिर्फ अल्लाह का लाम जो है वही मोटा पढ़ा जाता है, वही पुर पढ़ा जाता है, वो भी सिर्फ दो कंडीशन में. ठीक है, वो आपको मालूम है. अगर किसी को नहीं मालूम तो आप लोग जो लाम का कायदा है उसकी वीडियो आप लोग देख सकती हैं. तो यहाँ पर मैं बता रही थी कि आपको लाम जो है हमें बारीक पढ़ना है. किताबल किताबल. फुज्जारी, फा को हम जीम के साथ मिलाएंगे, फा जीम पेश फुज, और जीम के बाद क्या है, जीम पर जबर की हरकत है और जीम में क्या जुड़ा हुआ है, अलिफ. तो इस वजह से यहाँ पर क्या हो गया, अलिफ मद्दा, इसको हम थोड़ा सा खींचेंगे. फुज्जारी फुज्जारी फुज्जारी. लफी, लाम जबर ला, फा या जिरफी, लफी. लाम को बिल्कुल नहीं खींचना है लेकिन फा को खींचना है, क्योंकि फा में क्या जुड़ा हुआ है, या मद्दा. अगर हम इसको ऐसे पढ़ दें जैसे लफी तो ये गलत हो जाएगा. ठीक है, लाम को हमें जल्दी से पढ़ना है, लफी लफी. कल्ला इन्ना किताबल फुज्जारी लफी सिज्जीन सिज्जीन. सीन को हम जीम के साथ मिलाएंगे, सीन सीन जीम से सिज सिज. जीम को आगे या से और या मद्दा है इसलिए थोड़ा सा खींचते हुए मिलाएंगे, जीम या जेर जी सिज्जी. नून दो जेर निन सिज्जी निन. अगर दो जेर हो और उसके बाद हमें ठहरना हो तो हम दोनों जेर को खत्म करके नून को साकिन कर देंगे. ठीक है, किसी भी हर्फ को, अगर कोई भी हर्फ हो और उसके बाद उस पर क्या है, दो जेर आ जाए यानी तनवीन आ जाए, तो हम क्या करते हैं, दोनों जेर को हटा देते हैं और उस हर्फ को साकिन कर देते हैं. सिज्जीन. कल्ला इन्ना किताबल फुज्जारी लफी सिज्जीन. आगे देखिए आयत नंबर 8. वमा अदराका मा सिज्जीन. वमा अदराका, वाउ जबर वा, मीम अलिफ मद जबर मा. वमा अदराका, हमजा को हम दाल के साथ मिलाएंगे. अच्छा, यहाँ पर मीम पर आप देख रहे हैं कि मद है और मद के बाद हमजा जो है वो दूसरे कलमे में, यानी अदरा का ये एक दूसरा लफ्ज है और वमा ये एक वर्ड है. ठीक है,
तो यहाँ पर क्या होगा, वही जैसे ऊपर हमने बताया मद्दे मुनफसिल, इसको भी हम कितना खींचते हैं, चार अलिफ की मकदार के बराबर। हमजा दाल जबर अद, यहाँ पर दाल जो है इस पे क्या है, जज्म लगा हुआ है। और आपको मालूम है कि हरूफ कलकला जो हमने पढ़े हैं वो क्या है, पांच, काफ, कौ, बा, जीम, दाल। अगर इन पांच हर्फ में से, हरूफ में से किसी भी हर्फ पर जज्म आ जाए, ठीक है, तो क्या होता है वहां पर, वहां पर क्या होता है, कलकला। कलकला का मतलब यह है कि आवाज वहां पर बंद नहीं होगी बल्कि आवाज लौट कर वापस आएगी, जैसे अद अद, आवाज बंद नहीं होगी, जैसे अद अद नहीं अद अद, रॉ खड़ा जबर रॉ, अद रॉ, अद रॉ, रॉ यहाँ पर पुड़ पढ़ा जाएगा यानी मोटा पढ़ा जाएगा, अद रॉ काब जबर का, अद रॉ का, वमा अद रॉ का, अद रॉ का, मासिजीन, मा मीम अलिफ जबर मा, मीम है और मीम पर जबर की हरकत है, मीम में अलिफ जुड़ा हुआ है, इसको हम कैसे पहचाना कि ये क्या है, अलिफ मद्दा, क्योंकि अलिफ है और उससे पहले क्या है, जबर की हरकत, तो ये क्या हो गया, अलिफ मद्दा। सिज जीन, सीन को हम जीम के साथ मिलाएंगे, सीन जीम जेर, सिज जीम या जेर जी, सिज जी। यहाँ पर देखिए नून के साथ क्या है, तनवीन, तनवीन में से दो पेश, तो यहाँ पर भी हम वक्फ करने का कायदा देख लेते हैं कि अगर दो जेर हो या दो पेश हो, हम उन दोनों को बिल्कुल खत्म कर देते हैं और उस हर्फ को हम क्या कर देंगे, साकिन कर देंगे, ठीक है। सिज्जीन, सिज्जीन, वमा अदराक मा सिज्जीन। आगे बढ़ते हैं आयत नंबर 9, किताबुम मरकूम, किताबुम, काफ़ज़ेर की ताखड़ा जबरता, किता, बा को हम मीम के साथ मिलाएंगे, बा पर आप देख रहेंगे तनवीन है और तनवीन के बाद क्या है, मीम, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, इदगाम, हम बा को मीम के साथ मिलाएंगे, किताबुम, किताबुम मरकूम, मीम को हम रॉ के साथ मिलाएंगे, रॉ साकिन है और रॉ साकिन से पहले क्या है, जबर, तो इस वजह से रॉ जो है वो पुर पढ़ी जाएगी यानी मोटी पढ़ी जाएगी, मर नहीं बल्कि मर, मर, ऑफ वो पेश टू, मर टू, ऑफ पर पेश है और वाउ साकिन से पहले जब पेश आ जाए तो वहां पर क्या होता है, वाउ मद्दा, यानी इसको थोड़ा सा हम खींच कर पढ़ेंगे, मरकूम नहीं बल्कि मरकूम। यहाँ पर भी आप देख रहे हैं कि मीम पर क्या है, तनवीन में से दो पेश, तो हम तनवीन को हटा देंगे यानी दो पेश को हटा देंगे और उसकी जगह हम क्या कर देंगे, जज्म लगा देंगे, जैसे वाव पे आप साकिन देख रहे हैं, जज्म लगा हुआ देख रहे हैं, इस तरीके से हम मीम पर जज्म लगा देंगे, मरकूम, किताबुम मरकूम। आगे बढ़ते हैं आयत नंबर 10, वाव को हम या के साथ मिलाएंगे, देखिए या साकिन है और या साकिन से पहले क्या है, जबर, तो ये क्या हो जाएगा, या लील, यानी इसको हमें खींचना नहीं है और पढ़ते वक्त इस बात का भी ख्याल रखिए कि वै की आवाज नहीं आनी चाहिए, वै नहीं बल्कि वई, वाओ या जबर वई, वई, लाम को हम या के साथ मिलाएंगे, लाम या दो पेश, लुई वई, लुई वई, लुई, यहाँ पर क्या हो रहा है, इदगाम, लाम को हम या के साथ मिलाएंगे, वई लुई यौमा इदिल, या वाउ जबर यऊ, यहाँ पर आप देख रहे हैं वाउ पर क्या है, जज्म लगा हुआ है और जज्म से पहले क्या है, जबर, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये वाउलीन, इसको हम जल्दी से पढ़ेंगे, खींचेंगे नहीं, जैसे यऊ ऐसा खींचना नहीं है बल्कि जल्दी से पढ़ना है, यऊ यऊ, और पढ़ते वक्त इस बात का भी ख्याल रखना है कि यौ नहीं पढ़ना है बल्कि यऊ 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 मिल मीम जबर मा यऊ हमजा जेर ई हमजा को बारीक पढ़ना है यौमा ई दाल को हम लाम के साथ मिलाएंगे दाल लाम दिल दिल यौमा ई दिल तमाम मखारिज का पढ़ते वक्त ख्याल रखिएगा यौमा ई दिल लिल मुकद्दिबीन
लाम को हम लाम के साथ मिलाएंगे, लाम लाम जेर लिल मीम पेशमु लिल मु लिल मु। काफ को दाल के साथ मिलाएंगे, काफ दाल दबर कर लिल मु कर दाल देर दी लिल मु कर दी लिल मु कर दी। दाल है यहाँ पर इसलिए हम बहुत नरमी के साथ पढ़ेंगे, अगर यहाँ पर जा होता तो हम जमा के पढ़ते जैसे लिल मु कज कज इस तरह से। अभी हमें नहीं पढ़ना है, हमें यहाँ पर दाल पढ़ना है लिल मु कर दाल देर दी लिल मु कर दी। बाया जिर बी बा पर क्या है जेर और जेर के बाद क्या है या साकिन, तो ये क्या हो जाएगा या मद्दा। ठीक है, इसको हम थोड़ा सा खींच कर पढ़ेंगे, कितना बहुत ज्यादा नहीं बस थोड़ा सा, तकरीबन दो हरकत की बराबर। बाया जेर बी लिल मुकद्दीबी नून ज़बरना लिल मुकद्दीबीना। और यहाँ पर अगर हम आयत पर ठहरना चाहें तो हम क्या कर देंगे, नून को साकिन कर देंगे यानी नून पर जज़्म लगा देंगे लिल मुकद्दीबीन लिल मुकद्दीबीन। वैलुन यौमाइदिल लिल मुकद्दीबीन। आज हम इंशाल्लाह पांचवी आयत रहने देते हैं, इसके आगे की आयत हम इंशाल्लाह कल पढ़ेंगे। सुभानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।